एक छोटा सा गांव था, हरियाली से भरा, चारों तरफ खेत, पेड़ और चिड़ियों बेटा की ये आवाज। खेत हमारी जिंदगी उस है। गांव में एक ऐसा लड़का पिताजी। रहता था, नाम था मोहन। मोहन का सपना था कि वो शहर जाकर बड़ा आदमी बने। उसे गांव की जिंदगी बहुत साधारण लगती थी। एक दिन वो अपने पिता से बोला, बाबा, मैं शहर जा रहा हूँ, यहाँ कुछ नहीं रखा है। पिता मुस्कुराए और बोले, बेटा, जहाँ जाओ अपनी मिट्टी